خیر واپس پاکستان اور امریکہ کی طرف آئیں تو امریکہ کو افغان جنگ میں پاکستان کی پوری طرح سے مدد چاہیے تھی اور اس کا صاف ثبوت بھی مل رہا تھا پاکستان کی مدد کی وجہ سے رشیا اب افغان جنگ ہار رہا تھا اس جنگ سے پاکستان کے اندرونی حالات بھی بہت زیادہ متاثر ہوئے تھے مگر جنرل ضیاء اپنی پوری کوشش کر رہے تھے کہ افغان اس جنگ میں جیت جائیں It has been exaggerated. Yes, there is a problem. But Mr. McLaughlin, you must realize that a country like Pakistan, when it indulges in supporting the Afghan freedom fighters, supporting its neighbors in fighting a holy war, it must pay a price. This is a part of the price that we are paying by having an influx of arms which is causing a little bit of unrest. اس وقت پاکستان کی مدد کرنا اتنا ضروری تھا کہ امریکہ سے پاکستان جانے والے جہازوں کی تلاشی تک روک دی گئی تھی نہ صرف یہ بلکہ پاکستانی حکومت دباؤ ڈال کر امریکہ سے اپنے اور بھی کام نکلوا رہی تھی اس کہانی کی 17ویں قسط میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عبد القدیر خان کو ان کی غیر موجودگی میں 14 نومبر 1983 کو ہالینڈ میں 4 سال کی سزا سنا دی گئی تھی جس کا ان کی صحت پر کافی برا اثر پڑ رہا تھا عبد القدیر خان نے اپنی سوانح عمری میں بھی یہی لکھا کہ ان ججوں میں سے ایک جج یہودی تھا اور اس کا مطلب یہ تھا کہ اصل میں اس کیس کا فیصلہ اسرائیل میں ہوا تھا خیر پاکستانی حکومت ہر طرح سے چاہتی تھی کہ عبد القدیر خان پر سے ان کیسز کا بوجھ اترے اور اس لیے اس کیس کو ختم کروانے کے لیے امریکہ پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا گیا اور اس دباؤ کی وجہ سے 1985 میں ڈچ حکومت نے بھی امریکہ کے کہنے پر عبد القدیر خان پر یہ کیس بند کر دیا اور ان کی سزا ختم کر دی عبد القدیر خان کے خلاف اس کیس میں ثبوت کے طور پہ ڈچ حکومت کے پاس عبد القدیر خان کے لکھے ہوئے کچھ خطوط تھے جس میں انہوں نے یورینکو میں کام کرنے والے اپنے کچھ دوستوں سے سینٹریفیوجز کی معلومات مانگی ہوئی تھی مگر کیس کے اینڈ میں یہی کہا گیا کہ ان خطوط میں جو لکھا ہوا ہے ان سے عبد القدیر خان پر جرم ثابت نہیں ہوتا اس بات کی تصدیق خود ڈچ پرائم منسٹر روڈ لوبرز کرتے ہیں کہ سی آئی اے کے کہنے پر یہ کیس ختم کیا گیا واشنگٹن واز اویئر دیٹ واز اے ینگ پاکستانی مسٹر خان ہو ہیڈ سٹولن نالج آف دی انریچمنٹ نالج ٹیکنالوجی آلدو دی سی آئی اے واز فلی انفارمڈ دیٹ مسٹ ہیو بین دے نیو دیٹ دیٹ واز سٹل این ایٹیٹیوڈ یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ عبد القدیر خان تو اب وفات پا چکے ہیں لیکن وہ عام عوام کے درمیان یہی تاثر چھوڑ کر گئے ہیں کہ حکومت پاکستان اور پاکستانیوں نے کبھی ان کے لیے کچھ نہیں کیا لیکن حکومت پاکستان کا عبد القدیر خان کے دماغی سکون کے لیے یہ کیس بند کروانا کسی اور طرف اشارہ کرتا ہے میں اس وقت صرف یہی کہوں گا کہ آپ یہ کہانی سنتے ہوئے اپنے ذہن کو کھلا رکھیں اور پھر اس کہانی کے اختتام تک خود اندازہ لگائیں کہ یہ سچائی تھی یا نہیں اس کے اگلے سال ہی ایک بار پھر عبد القدیر خان کے دوست ہینک سلیبس ہالینڈ سے آسیلوسکوپس خرید کر شارجہ بھجواتے ہوئے پکڑے گئے اس جرم میں انہیں 1 سال کی سزا سنا دی گئی مگر پھر سے امریکہ کے پریشر پر ان کی سزا کم کر کے 6 ماہ کر دی گئی اس کا جواب یہ پیش کیا گیا کہ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ ہینک یہ آسیلوسکوپس پاکستان کے لیے ایکسپورٹ کر رہے تھے کیونکہ یہ آرڈر تو شارجہ بھیجا جا رہا تھا ہینک کے بارے میں بتاتا جاؤں تو 1985 کے آخر تک ہینک اتنے امیر ہو گئے تھے کہ ان کی 2 کمپنیاں سلیبس ریسرچ اور باڈمر ہاف بن گئی تھی دوسری طرف جرمنی میں بھی البرٹ میگیول کو اپنی کمپنی سی ایس کیلتوف کے ذریعے پاکستان کو پارٹس بیچنے کے الزام میں اریسٹ کیا گیا تھا لیکن بعد میں بس ایک چھوٹا سا فائن دے کر انہیں بھی چھوڑ دیا گیا اس سب کے درمیان امریکی سی آئی اے کو ایک اور خبر موصول ہوئی انہیں پتا چلا کہ آئن شا نامی ایک برطانوی بزنس مین اکتوبر 1985 میں جرمنی کے شہر بون آیا ہے بون میں اس شخص نے گلوبل انٹرنیشنل نامی ایک کوریئر کمپنی سے کانٹریکٹ کیا ہے جس کے مطابق گلوبل انٹرنیشنل آربیڈ کمپنی کا بنایا ہوا بہت سخت سٹیل پاکستان بھجوائے گی عام طور پر یہ آرڈر کسی کے بھی کان کھڑے نہیں کرتا لیکن یہ آرڈر 800 ٹن سٹیل کا تھا
और ये सख्त स्टील सिर्फ ऐसे कामों में इस्तेमाल किया जाता था जिनमें बहुत सारा वजन उठाना। CIA ये जानती थी कि ये स्टील इस वक्त सेंट्रीफ्यूज के रोटर में इस्तेमाल होता है या फिर मिसाइल बनाने में इस्तेमाल होता है। खैर, जनरल इंटेलिजेंस को जब ये खबर मिली तो उन्होंने फौरन ये डील कैंसिल करवा दी और आयन शॉ नामी फर्द को ढूंढना और उस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई। बाद में पता चला कि आयन शाह का असल नाम इनामुल्ला शाह था, जो पाकिस्तानी आर्मी के रिटायर्ड ब्रिगेडियर थे। खैर, इस ऑर्डर के कैंसिल होने के 2 हफ्ते बाद आर्बिट कंपनी को दोबारा इनामुल्ला नाम के एक बरतानवी निसाद पाकिस्तानी से लंदन में पहुंचाने के लिए 800 टन स्टील का ऑर्डर मौसूल हुआ और इस बार ये स्टील 1.3 मिलियन डॉलर के इव्स बरतानिया भिजवा दिया गया। इसकी पेमेंट एक ब्रोकर के जरिए की गई और चेक पर एक पाकिस्तानी अजमतुल्ला का नाम था। तफ्तीश के बाद CIA को पता चला कि अजमतुल्ला बॉन में पाकिस्तानी एम्बेसी के कमर्शियल काउंसिल। ये ऑर्डर भी ग्लोबल इंटरनेशनल ने ही डिलीवर करवाया, लेकिन लंदन के लिए किया गया ये ऑर्डर पाकिस्तान कैसे पहुंचा? इस सवाल के जवाब के लिए की गई तफ्तीश में CIA को पता चला कि पहले 10 अगस्त 1985 को ग्लोबल इंटरनेशनल का एक कंटेनर शिप जर्मनी से लंदन के लिए भेजा गया, लेकिन असल में ये जहाज कभी लंदन गया ही नहीं। ये जहाज जर्मनी से सीधा पाकिस्तान चला गया और इसका सारा सामान कराची की बंदरगाह पर एक इकरामुल हक नामी आदमी ने उतरवा दिया। ये ग्लोबल इंटरनेशनल किसकी कंपनी थी, इसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन अगर आपको जानना है तो आप इंटरनेट के ऊपर गोकुल ग्रुप लिखकर सर्च कीजिए और सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। खैर, CIA इस सबसे एक और नतीजे पर पहुंची। CIA को अंदाजा था कि अब तक कहूटा में हजारों सेंट्रीफ्यूजेस बना लिए गए हैं और पाकिस्तान को 800 टन स्टील की जरूरत नहीं है। इसका मतलब यह है कि या तो पाकिस्तान अब सेंट्रीफ्यूजेस बनाकर बेचना शुरू कर चुका है और या फिर पाकिस्तान अब मिसाइल बना रहा है। इस मामले पर CIA के सारे तज्जिया निगारों को बिठा दिया गया और तब जाकर इन्हें समझ आई कि ये माजरा क्या है। असल में पाकिस्तान को इस सब की जरूरत इसलिए पड़ रही थी कि जैसा कि मैंने आपको 16वीं किस्त में बताया था कि 1983 के जलजलों में पाकिस्तान के बनाए हुए सब सेंट्रीफ्यूजेस फटकर तबाह हो चुके थे और इस वजह से पाकिस्तान अब दोबारा से अपने कहूटा प्लांट की तामीर में मसरूफ था। अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और बराहे करम बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए ताकि अगली किस्त आते ही आपको नोटिफिकेशन पहुंचा दी जाए। यहां पर यह कहानी भी बताता जाऊं कि पाकिस्तान ने दोबारा UF6 गैसिफिकेशन एंड सॉलिडिफिकेशन प्लांट कैसे हासिल किया। आपको मैं 16वीं किस्त में बता चुका हूं कि पहला गैसिफिकेशन एंड सॉलिडिफिकेशन सिस्टम कैसे 1983 के जलजले में तबाह हो गया था। खैर, नए UF6 फीड एंड विड्रॉल सिस्टम के लिए 1984 में अब्दुल कदीर खान ने अपने दोस्त लर्च को कुछ खतूत अरसाल किए। इन खतूत के कुछ अरसे बाद लर्च और उसके एक साथी ने पाकिस्तान के लिए 2 मिलियन स्विस फ्रैंक्स के इफ्स इंतहाई हसास UF6 गैस फीड एंड विड्रॉल सिस्टम का ऑर्डर एक जर्मन कंपनी को दे दिया। मगर इन खतूत की खबर CIA के हाथ लग गई और CIA ने फौरन जर्मन इंटेलिजेंस को खबरदार कर दिया। जर्मन इंटेलिजेंस ने इस इत्तला पर लर्च को अरेस्ट कर लिया, लेकिन अब्दुल कदीर खान को पहले से इस चीज का डर था और इसलिए अब्दुल कदीर खान ने अपने इन खतूत में लर्च का नाम कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं किया था, बल्कि इन खतूत में किसी मिस्टर कोटारी का नाम इस्तेमाल किया गया था। लिहाजा सबूत ना होने की वजह से जर्मन इंटेलिजेंस को लर्च को दोबारा से रिहा करना पड़ा। जर्मन इंटेलिजेंस इस सब के बाद अपने नेशनल डेटाबेस में कोटारी नामी लोगों को ढूंढने लग गई, लेकिन नतीजा यही निकला कि कोटारी नाम का कोई पाकिस्तानी जर्मनी में मौजूद ही नहीं था। खैर,
वापस लर्ज की तरफ आए तो वो जर्मनी में होने वाले वाकयात के बाद फौरन स्विट्जरलैंड चले गए और वहां एक और इंजीनियरिंग कंपनी के साथ मिल गए। फिर इस कंपनी ने UF6 फीड एंड विड्रॉल सिस्टम को स्विट्जरलैंड में बनाना शुरू किया। अब्दुल कदीर खान के इस्तराब और इसरार पर दिसंबर 1984 की क्रिसमस की छुट्टियों में भी इस कंपनी में दिन रात काम जारी रहा और फिर 1985 के शुरू में यह सिस्टम पहले स्विट्जरलैंड के शहर बाजल से फ्रांस के शहर लियोन भेजा गया। इन शिपमेंट्स में से कुछ पुर्जे स्विस कस्टम पर शुरू में ही रोक लिए गए। ये पुर्जे फौरन यूरेन को भेजे गए ताकि यूरेन को ये कंफर्म करे कि ये उनके ही डिजाइन है। इस तरह स्विस कस्टम लर्च को रंगे हाथों पकड़ सकती थी, मगर यूरेन को ने ये देखा कि पाकिस्तानी साइंसदानों ने चलाकी से ये डिजाइन बहुत ज्यादा तब्दील कर दिए थे और इसलिए लर्च ना सिर्फ खुद बच के निकल गए बल्कि ये शिपमेंट्स भी स्विस कस्टम रोक ना सकी। फ्रांस के शहर लियोन में पहुंचने के बाद इस प्लांट को तीन हिस्सों में बांटा गया और तीन हिस्से अलग अलग बहरी जहाजों में कुवैत और दुबई भेज दिए गए और फिर वहां से ये मशीनें पाकिस्तान भेज दी गई। ये प्लांट तो पाकिस्तान कामयाबी से पहुंच गया, मगर इसके कुछ अरसे बाद ही पाकिस्तान से लर्च को भेजी गई पेमेंट्स ट्रैक हो गई और इस तरह वेस्ट जर्मन कस्टम्स के कहने पर आखिरकार स्विट्जरलैंड ने लर्च की कंपनी सील कर दी। खैर, इस सब के दौरान पाकिस्तान की तरफ आए तो पाकिस्तान में अब्दुल कदीर खान की अज़दवाजी जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती जा रही थी। इस वजह से वो बहुत बार अपने साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर हारून अहमद से मिलते रहते थे। कहते हैं कि डॉक्टर हारून को अपनी थेरेपी के दौरान अब्दुल कदीर खान ने कहा कि जना ने पाकिस्तान बनाया लेकिन मैंने पाकिस्तान को बचाया और मुझे ये मंजूर नहीं है कि पूरी कौम को अभी तक ये बात नहीं पता। अब्दुल कदीर खान के उस वक्त के तमाम इंटरव्यूज में भी यही देखा जाता है कि वो इंटरव्यूज में PAEC तो क्या अपनी किसी टीम मेंबर का भी जिक्र नहीं करते और उनकी ये आदत ना PAEC और ना KRL में किसी को पसंद थी। वो शायद अपने जो जिंदगी की काविश थी और जो उनको इतनी इज्जत मिली थी वो किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते। उन्होंने कभी अपने किसी कोलीग्स के साथ भी शेयर नहीं की अपनी इज्जत, कभी उनके किसी कुलीग का भी हमने नहीं सुना कि उनके साथ उनके नंबर टू कौन थे, नंबर थ्री कौन थे। कभी वो मंसरे आम पे वो लोग नहीं आए, उनकी टीम को हमने नहीं कभी देखा नुमाया किरदार में। और ये बड़ा अहम होता है कि इंसान इतना अहम प्रोग्राम, इतना बड़ा प्रोग्राम अपनी ज़ात के गिर्द ना बैठ कर। फिर 2015 के बाद उन्होंने अपनी टीम की तारीफ अखबारों में कर दी थी, मगर मेरी इस बात को आप गलत ना समझें। खुद सोचें कि न्यूक्लियर प्रोग्राम के तीन मरहले थे जिनमें से पहला मरहला यूरेनियम एनरिचमेंट का था जिस पर अब तक पाकिस्तान पूरी तरह अबूर पा चुका था और अब हमारी हुकूमत की सारी तवज्जो बॉम्ब के डिजाइन और डिलीवरी सिस्टम पर थी जिस पर मेनली PAEC काम कर रही थी और इसी वजह से इस सब के दरमियान नेचुरली अब्दुल कदीर खान की जगह कोई भी होता तो उसे भी ये बात फील होती कि अब तक तो मैं सबसे ज्यादा अहम था मगर अब कई जगह मुझे नज़रअंदाज किया जा रहा है। इस सब के रिएक्शन की वजह से अब्दुल कदीर खान की तबीयत में भी बदलाव आता जा रहा था और वो पजीराई के लिए बेचैन होते जा रहे थे और इसी वजह से पाकिस्तानी हकूमत बहुत परेशान थी। इसीलिए अब्दुल कदीर खान को उनकी अहमियत का दोबारा से एहसास दिलाने के लिए 1984 में अब्दुल कदीर खान को कहूटा की टीम की तरफ से 2 गोल्ड मेडल भी दिए गए। इसके बरक्स न्यूक्लियर प्रोग्राम के बाकी साइंसदान मसलन मुनीर अहमद खान, DG आलम, समर मुबारक पंत सब नहायत तहम्मुल मिजाजी से चुप करके पाकिस्तान के इस राज की हिफाजत करते जा रहे थे। पहिए का टायर पंचर हो जाए तो गाड़ी खड़ी हो जाती है, तो एटम बम तो बड़ी कॉम्प्लेक्स चीज है लेकिन अल्लाह ताला ने बड़ी मेहरबानी की, हमने भी बड़ी तैयारी की हुई थी लेकिन अल्लाह ने बड़ी मेहरबानी। अब्दुल कदीर खान को जमाने में खुश करने के लिए उनकी अमूमन हर बात मान ली जाती थी। इसी सिलसिले में उनके कहने पर दिसंबर 1985 में टोपी के मुकाम पर गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग खोला गया और अब्दुल कदीर खान को इस यूनिवर्सिटी का डायरेक्टर बना दिया गया। अब्दुल कदीर खान ये चाहते थे कि इस यूनिवर्सिटी के जरिए वो पाकिस्तान के लिए बहुत सारे धातुकारी यानी मेटलर्जी के साइंसदान और इंजीनियर बनाए। इस इंस्टीट्यूट को बनाने के लिए आगा हसन आबदी ने $10 मिलियन का अतिया भी दिया था, मगर न्यूक्लियर ताकत बनने की इस जद्दोजहद में अभी और बहुत सारे मरहले थे।
आगे क्या हुआ ये देखेंगे हम इस कहानी की अगली किस्त में। अगर मेरी तरह आपको भी लगता है कि पूरी दुनिया के खिलाफ हम पाकिस्तानियों की इस जंग और फतह की कहानी पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता होनी चाहिए, तो फिर कहाँ और किससे ये वीडियो शेयर की जाए ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं।